तो गाइस तुम सबका स्वागत है एक ब्रांड न्यू वीडियो में। और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं क्रियो का स्वॉर्म, जो मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है। ये रहा क्रियो का स्वॉर्म। इसके अंदर लिटरली मेरा फेवरेट कीबोर्ड बन चुका है ये गेमिंग के लिए। और लिटरली इतना मतलब यार बहुत ही स्मूथ है, ठीक है। और मैं तारीफ करते हुए रुकूंगा नहीं इसकी, क्योंकि ये अच्छी चीज़ है। मज़ा आ गया मुझे इस कीबोर्ड को चलाकर। और अनबॉक्सिंग देखो, और बीच बीच में तुम्हारे से बात करता हूँ मैं धीरे धीरे, ठीक है। आई लव इट भाई। क्रियो वाले अगर देख रहे हैं तो प्लीज़ यार माउस भेज दो यार अपना मेरे को। मुझे चाहिए माउस भी लेना है मुझे।
हाँ तो गाइज कुछ इस प्रकार का ये कीबोर्ड है, देख रहे हो। लिटरली क्या चीज़ बनाई है यार इन्होंने। लिटरली अगर मैं तुम्हारे को इसकी बिल्ड बताऊं तो इसकी बिल्ड लिटरली बहुत हैवी है ये। और लिटरली इसका वेट, अगर मैं, मेरे पास अभी वेट मशीन नहीं है, मगर अगर वेट मशीन होती तो लिटरली ये बहुत हैवी आना था। मतलब हाँ, बहुत हैवी लग रहा है ये। तो जो मेरे पास पहले कीबोर्ड है वो थोड़ा सा कैजुअल है, मतलब नॉर्मल है, काम चला हुआ है, 1000 रुपये का यार था वो। और उसके मुकाबले ये थोड़ा सा उससे बहुत ज़्यादा हैवी है। ये वायरलेसली कनेक्ट हो सकता है साइमल्टेनियसली, ब्लूटूथ और वायर्ड और डोंगल के साथ। तो ये 3 जगह पे साइमल्टेनियसली कनेक्ट हो सकता है। और इसकी एक चीज़ अच्छी लगी मुझे, इसके जो साउंड आती है ना, इसकी साउंड मुझे लिटरली ब्रेन गैज़म दे रही है। अभी तुम ऊपर करोगे एक पहली एलिवेशन, फिर दूसरी एलिवेशन, 2 एलिवेशन है इसमें। अगर तुम एलिवेटेड यूज़ करना चाहते हो तो एलिवेटेड भी यूज़ कर सकते हो। और ब्लैक और इनका जो थीम है पर्पल, उसके अंदर ये आता है। और अच्छा मेरे को यार पता क्यों अच्छा लग रहा है ये, क्योंकि इसकी यार बिल्ड बहुत अच्छी है। और साथ में यहाँ वॉल्यूम नॉब दिया हुआ है। वॉल्यूम नॉब से तुम वॉल्यूम कमती बढ़ती कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। और कोई साउंड भी नहीं आती इतनी खचर खचर फचर फचर, बिल्कुल ही स्मूथ है। और प्रेस करेंगे इसको वॉल्यूम नॉब को तो ये म्यूट अनम्यूट का काम करता है, ठीक है। और इसके साथ हमारे को मिलता है एक इसका जो इजेक्टर टूल है, ठीक है। मैंने इसको ट्राई करा, वैलोरेंट खेली मैंने, ठीक है, और थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी भी करी है। तो दोनों चीज़ों में ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। और साथ में यार इसके यार एक चीज़ मुझे अच्छी लगी, इसके ये केस आता है साथ में। पता नहीं अबे तुम्हारे को कैमरे में कैसा दिख रहा होगा, बट हाँ ये देखो, ये केस आता है। अगर तुम कहीं जा रहे हो बैग में, अगर इसको पैक करना तो यू कैन ईजिली पैक इट, ठीक है। इसको तुम आराम से पैक करके लेके जा सकते हो, ताकि कोई की प्रेस ना हो फालतू की। अगर तुम इसको बैग में डाल रहे हो, बैग में डाल के इसको तुम कहीं पे भी ले जा सकते हो। और इसके अंदर पीछे या डोंगल मैग्नेटिक है, आराम से डोंगल इसके अंदर लग जाती है और मैग्नेट के साथ चिपक जाती है, ठीक है। मैं इसका क्रियो का माउस भी मंगाऊंगा, बट थोड़ा सा अभी ठहर के मंगाऊंगा अभी, क्योंकि सैलरी मतलब यूट्यूब से मुझे नहीं आता कुछ भी। बट मैं दूसरी तरफ से जो जॉब करता हूँ वहाँ से कमा के थोड़े से पैसे जोड़ जोड़ के चीज़ें लेता हूँ। अगर हाँ क्रियो वाले अगर देख रहे हैं सो प्लीज़ माउस भेजवा देना अगर हो सके तो, क्योंकि मुझे माउस बहुत ज़ोरों से चाहिए। ठीक है गाइस, अभी के लिए फिर इतना करते हैं, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टिल देन पीस और थैंक्स फॉर वाचिंग, लव यू गाइस, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो, बट डोंट रिवेल फैमिली एंड मदर। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी ही अनबॉक्सिंग में कुछ तड़कता फड़कता लेके आऊँगा यार, और अच्छी चीज़, मतलब मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छी अच्छी चीज़ें तुम्हारे लिए लेके आऊँ अनबॉक्सिंग के लिए। तो हाँ, अपना सपोर्ट बनाए रखो, सब्सक्राइब कर दो, और सुपर थैंक्स कर सकते हो तुम नीचे कमेंट में, सुपर थैंक्स का ऑप्शन भी अनलॉक है। तो वो मिलते हैं यार तुम सबको। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, लव यू।